Hello viewers, this is Professor Dr. Waseem Ai Khan from Sri Shivaji Law College, Parbhani. I welcome all the viewers to the lecture series of Law of Evidence. Today we will discuss expert opinion, and specifically we will discuss section 48 and 49 in this particular video. We have already discussed the previous part of expert opinion in the different four videos. If you want to watch those videos, you can watch those videos from my YouTube channel. So let us proceed towards our topic. So section 48 deals with relevancy of opinion as to existence of right or custom. So when the court has to form an opinion as to the existence of any general custom or right, the opinion of a person who are in a position to know about his existence are relevant. So whenever the question regarding the existence of right or custom before the court of law arises, then under such a circumstances, the opinion of such person who is having any kind of knowledge about the existence of such right or custom will be relevant under section 48 of Indian Evidence Act. जब कभी भी अगर कोई custom या किसी public right का issue court के सामने आता है, court को ये decide करना है कि इस तरीके का जो custom जो claim किया जा रहा है, वो custom है या नहीं है, ये जो group of person है, जो general right है, जो person claim कर रहे हैं, वो right है या नहीं भी है, तो इससे related ऐसे पर्सन का ओपिनियन कोर्ट में सेक्शन 48 में रिलीवेंट हो जाएगा जो उस कस्टम के बारे में नॉलेज रखता है कि वो कस्टम कहां से चला आ रहा है, ये राइट कहां से चला आ रहा है. जिस पर्सन को इसका पूरा पूरा नॉलेज है, उसका ओपिनियन सेक्शन 48 में रिलीवेंट हो जाएगा. द एक्सप्लेनेशन इज दैट द एक्सप्रेशन जनरल कस्टम और राइट इंक्लूड्स कस्टम और राइट्स कॉमन टू एनी कंसिडरेबल क्लास ऑफ पर्सन. सो Section 48 deals with the general custom or right. It means the individual right. If the question before the court of law regarding the individual right, then opinion of third person cannot be sought under section 48. Section 48 is applicable to the general right or custom only. If the right of considerable class of persons is in question, if the custom regarding the class of person is in question, then only the opinion can be sought under section 48, otherwise not. So private rights are excluded from the operation of this section. Here the word general is equivalent to the term public. So the right of individual cannot be comes under the purview of section 48. So is particular cheez mein जनरल राइट एंटरटेन होगा, पब्लिक राइट एंटरटेन होगा, इंडिविजुअल राइट को यहां पर कोई जगह नहीं है. अगर जनरल राइट इन्वॉल्व है तो सेक्शन 48 में ओपिनियन क्लेम किया जा सकता है, अदरवाइज क्लेम नहीं किया जा सकता. सो इन सुब्रमण्यम चेतियर वर्सेस कुमारप्पा चेतियर, in this case, custom has been defined as a particular rule which has existed from the time immemorial and has obtained the force of law in a particular locality. तो यहाँ पर custom हम ऐसी चीज को कहेंगे जो बहुत सालों से चलता आ रहा है, बहुत ancient period से चलता आ रहा है, पुराने वक्त से चलता आ रहा है, और वो and has obtained force of law in a particular locality, और उसने एक law का रूप धार लिया है वो particular locality में, ऐसा एक case में डिसाइड किया हुआ है. अ ट्राइबल, देर इज एन एग्जाम्पल, अ ट्राइबल और फैमिली कस्टम एक्सक्लूडिंग अ सन और ब्रदर फ्रॉम इनहेरिटेंस में बी प्रूव्ड बाय जनरल एविडेंस ऑफ द मेंबर ऑफ अ ट्राइब और फैमिली हु वुड नेचुरली बी कॉग्निजेंट ऑफ इट्स एग्जिस्टेंस एंड इट्स एग्जिस्टेंस विदाउट कॉन्ट्रोवर्सी. सो इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में ऐसा है कि ट्राइबल और फैमिली कस्टम एक्सक्लूडिंग अ सन और ब्रदर फ्रॉम इनहेरिटेंस. सो इन दिस पर्टिकुलर कस्टम द सन एंड ब्रदर वेयर एक्सक्लूडेड फ्रॉम द इनहेरिटेंस
दैट वॉज द कस्टम. कि ये कस्टम में ऐसा था कि भाई और बेटे को, अगर फॉर एग्जाम्पल किसी की डेथ हो जाती है तो उसके भाई और उसके बेटे को उसके प्रॉपर्टी से, उसके इनहेरिटेंस से, विरासत से एक्सक्लूड किया जाता था कि कस्टम में, ट्राइबल में. दैट मे बी प्रूव्ड बाय जनरल एविडेंस ऑफ द मेंबर्स ऑफ द ट्राइब और फैमिली. अब यहाँ पर क्या वो कस्टम को अगर प्रूव करना है तो कहाँ किसका ओपिनियन रिलीवेंट होगा, तो वो फैमिली मेंबर का ओपिनियन रिलीवेंट होगा जो उस कस्टम के बारे में जानते हैं और उनको पता है कि ये कस्टम विदाउट कंट्रोवर्सी, किसी के ऑब्जेक्शन के बगैर बहुत सालों से चलता आ रहा है. तो ऐसे पर्सन का ओपिनियन सेक्शन 48 में रिलीवेंट हो जाएगा ये कस्टम को प्रूव करने के लिए. नाउ सेक्शन 49. सो सेक्शन 49 डील्स विथ द रिलीवेंसी ऑफ ओपिनियन एज टू यूसेजेस और टेनेट्स. सो व्हेन द कोर्ट हैज टू फॉर्म एन ओपिनियन एज टू यूसेज एंड टेनेट्स ऑफ एनीबॉडी ऑफ मैन ऑफ फैमिली, कॉन्स्टिट्यूशन एंड गवर्नमेंट ऑफ रिलीजियस और चैरिटेबल फाउंडेशन एंड मीनिंग ऑफ वर्ड्स और टर्म्स used in a particular district or by a particular class of people, then opinion of person who has special means of knowledge as to the above matters are relevant. So section 49 deals with relevancy of opinion as to usage or tenets. So ye teen part hai isme, usages and tenets of anybody of men's of family, constitution and government of religious or charitable foundation, and meaning of words or term used in a particular district और अ पर्टिकुलर क्लासेस ऑफ पीपल. सो अगर इससे रिलेटेड कोई इशू होता है तो क्या होगा कि ऐसा पर्सन जिसके पास स्पेशल मीन्स ऑफ नॉलेज है, उसके पास कुछ स्पेशल नॉलेज है उस पर्टिकुलर टर्म से रिलेटेड, तो उसका ओपिनियन सेक्शन 48 में रिलीवेंट हो जाएगा वो जो यूसेजेस है वो टेनेट से उसको प्रूव करने के लिए. सो वी विल डिस्कस वन बाय वन ऑल दीज थ्री पॉइंट. When the court has to form an opinion as to usage or tenets of anybody of man of family, it includes, tenets or usage includes any practice. So there is a certain kind of practice which is being used by a particular person or particular group of person or particular locality. तो कोई भी जो practice है वो एक usages कहलाएगा और वो practice चलती है या नहीं है ये सब चीज़ें रिलीवेंट हो जाएगी सेक्शन 49 में. उस पर्सन का ओपिनियन रिलीवेंट हो जाएगा जो वो प्रैक्टिस के बारे में जानता है. देन ट्रेडिशन और कस्टम ऑफ ट्रेड. समटाइम्स देर इज अ ट्रेडिशन एंड देर इज अ कस्टम इन अ पर्टिकुलर ट्रेड. कोई ट्रेड में एक पर्टिकुलर कस्टम होता है. अगर हम पुराने जमाने में चले जाए तो बिजनेस ऐसा चलता था, बार्टर सिस्टम था, एक्सचेंज. अगर कोई गेहूँ देगा तो उसके बदले कोई दूसरा दाल देगा. तो ये जो था ये ट्रेडिशन और कस्टम था वो ट्रेड का. तो हो सकता है किसी लोकेलिटी में या किसी का यूसेज ऐसा है कि जहाँ पर ऐसा कस्टम है ट्रेड का कि वो अनाज के बदले अनाज देते हैं. तो अगर ये इशू में है कि ऐसा कुछ यूसेजेस है क्या, ऐसी कोई ट्रेडिशन और कस्टम ऑफ ट्रेड है क्या, तो ऐसा पर्सन जो उस ट्रेडिशन के बारे में जानता है उसका ओपिनियन सेक्शन 49 में रिलीवेंट हो जाएगा. देन बिजनेस. बिजनेस भी यूसेजेस और टेनेट्स में आएगा. तो बिजनेस, कभी कभी लोग बिजनेस के दौरान एक पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट वाइज या लोकेलिटी वाइज या स्टेट वाइज बिजनेस के टर्म्स एंड कंडीशन चेंज होते रहते हैं. तो जब भी ये बिजनेस से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आता है कि ऐसा बिजनेस यहाँ पर होता है क्या, तो ऐसा पर्सन जो बिजनेस को जानता है उसका ओपिनियन सेक्शन 49 में रिलीवेंट होगा. एग्रीकल्चर. सो एग्रीकल्चर से रिलेटेड अगर कोई यूसेजेस है तो वो यूसेजेस जिस पर्सन को भी पता है वो पर्सन का सेक्शन 49 में ओपिनियन रिलीवेंट होगा. एग्रीकल्चर में बहुत सी बार ऐसा होता है कि जो भी चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल जो बुआई के लिए बीज लगता है, तो किसान वो बीज लेकर आता है खरीद के मार्केट से, और मार्केट जो खरीद कर लेकर आने के बाद उसके पैसे तब लौटाता है जब उसका पूरा पूरा फसल घर पर आ जाए, उसका अनाज घर पर आ जाए. तो ये होगा है एग्रीकल्चर में ये पर्टिकुलर यूसेजेस है. तो ये जो यूसेज ऐसा है वो एरिया में या इसी प्रैक्टिस कुछ है क्या, अगर ये क्वेश्चन में आता है तो सेक्शन 49 में ऐसा पर्सन जो उस प्रैक्टिस के बारे में जानता है
उसका ओपिनियन रिलीवेंट होगा. फैमिली से रिलेटेड या रिलीजन से रिलेटेड कोई यूसेजेस है, कोई टेनेट्स है, तो दैट बिकम्स रिलीवेंट अंडर सेक्शन 49. नेक्स्ट वन इज कॉन्स्टिट्यूशन गवर्नमेंट ऑफ रिलीजियस और चैरिटेबल फाउंडेशन. सो द रिलीजियस एंड चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन आर मैनेज एंड एडमिनिस्टर्ड अकॉर्डिंग टू सर्टेन सेट्स ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशन. सो द रिलीजियस इंस्टीट्यूशन, द चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन आर मैनेज एंड कंट्रोल्ड अकॉर्डिंग टू सर्टेन रूल्स एंड रेगुलेशन. हर चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन रहने दो या रिलीजियस इंस्टीट्यूशन रहने दो, धार्मिक अगर कोई इंस्टीट्यूशन है तो उसको चलाने के लिए, उसको मैनेज करने के लिए कोई ना कोई सेट्स ऑफ रूल और उसके रेगुलेशन होते हैं. तो फॉर एग्जाम्पल, वेयर द क्वेश्चन इज इन अ पर्टिकुलर रिलीजियस प्लेस ऑफ वर्शिप, हाउ मेनी टाइम्स द पूजा और प्रेयर हैज टू बी परफॉर्म. अब कोई रिलीजियस प्लेस है, प्लेस ऑफ वर्शिप है, जहां पर पूजा, जहां पर प्रेयर होती है, तो कितने टाइम वहां पर प्रेयर होती है, कितने बार प्रेयर परफॉर्म की जाती है. अब ये अगर क्वेश्चन आता है कि फॉर एग्जांपल एक पर्टिकुलर एरिया में कोई मंदिर है, वहां पर कितनी दिन में कितनी बार पूजा होती है, तो मैं यहां पर बैठकर वहां पर कितने बार पूजा होती है नहीं बता सकता. तो जब भी कोर्ट के सामने ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो उस एरिए का पर्सन जिसको सफिशियंट नॉलेज है, सफिशियंट मीन्स ऑफ नॉलेज है उस पूजा के बारे में, उसका ओपिनियन सेक्शन 49 में रिलीवेंट हो जाएगा. उसी तरीके से किसी मस्जिद में कितने टाइम नमाज पढ़ी जाती है, तो ये ऐसा पर्सन अपना ओपिनियन दे सकता है जो पूरा पूरा सफिशियंट नॉलेज रखता है उस चीज के बारे में, और उसका ओपिनियन सेक्शन 49 में रिलीवेंट हो जाएगा. इन द केस ऑफ हिंदू टेम्पल्स दिस इज प्रिस्क्राइब्ड इन अगम शास्त्र, एंड इन द केस ऑफ मुस्लिम मॉस्क दिस इज प्रिस्क्राइब्ड इन द होली कुरान. तो हिंदू टेम्पल्स में पूजा कैसी होना चाहिए, कब होना चाहिए, अगम शास्त्र में बताया वाला है, और मस्जिद में नमाज किस तरीके से होना चाहिए, कितने टाइम होना चाहिए, होली कुरान में बताया हुआ है. तो ये रिलीवेंट होगा सेक्शन 49 सब क्लॉज 1B में. द ओपिनियंस ऑफ पर्सन हु आर वेल वर्स इन दोज होली स्क्रिप्चर्स कैन बी रिसीव्ड बाय द कोर्ट. तो ऐसा पर्सन का ओपिनियन जो होली स्क्रिप्चर्स को अच्छे तरीके से जानता है, उसके पास उसका नॉलेज है, उसका ओपिनियन सेक्शन 49 में रिलीवेंट होगा. थर्ड वन इज व्हेन द कोर्ट हैज टू फॉर्म द ओपिनियन हैज टू मीनिंग ऑफ वर्ड्स और टर्म्स यूज्ड इन अ पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट और बाय पर्टिकुलर क्लासेस ऑफ पीपल्स. ऐसे वर्ड जो कि एक पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में यूज होते हैं और एक पर्टिकुलर क्लास ऑफ पीपल यूज करते हैं, अगर ऐसे इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन कोर्ट के सामने आता है कि ऐसा वर्ड कहां पर यूज होता है, तो ऐसा पर्सन जो वर्ड के बारे में जानता है और कहां यूज होता है, उसके पास सफिशियंट नॉलेज है, तो उसका ओपिनियन सेक्शन 49 में रिलीवेंट होगा. द कोर्ट मे बी रिक्वायर्ड टू फॉर्म एन ओपिनियन एज टू द मीनिंग ऑफ अ पर्टिकुलर वर्ड यूज्ड इन अ पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट और बाय अ पर्टिकुलर क्लास ऑफ पीपल. अ पर्टिकुलर वर्ड मे कन्वे one meaning at one place and the same word may convey a different meaning at another place. So, कुछ ऐसा होता है कि कुछ word ऐसे होते हैं कि जो एक place पे कुछ अलग meaning निकलता है उसके, और दूसरे place पे उसका meaning कुछ अलग होता है. तो ये तो तभी पता चलेगा कि अगर वो place पे इस चीज़ को क्या बोला जाता है, इसके meaning क्या होते हैं, तो वो ऐसा person opinion दे सकता है अपना जो जो जिसको उस पर्टिकुलर टर्म, उस पर्टिकुलर वर्ड के बारे में नॉलेज हो, और उसका ओपिनियन यहाँ पर रिलीवेंट होगा. सिमिलरली अ वर्ड मे कैरी वन मीनिंग इन वन पर्टिकुलर लैंग्वेज एंड मे कैरी अ डिफरेंट मीनिंग इन अदर लैंग्वेज. तो कोई एक पर्टिकुलर वर्ड होता है, वो एक लैंग्वेज में उसके अलग मीनिंग निकलते हैं और दूसरे लैंग्वेज में अलग मीनिंग निकलते हैं. तो वो वर्ड क्या हो सकता है, फॉर एग्जाम्पल वो वर्ड ऐसा होगा कि अगर मैं बस कहूँ, तो अगर हिंदी में बस कहूं तो क्या होगा, बस का मतलब रुक जाइए, अब आप आगे मत बोलिए. एंड इन केस ऑफ इंग्लिश टर्म बस, बस मींस अ व्हीकल. तो ये जो है कि बोला एक जा रहा है और लैंग्वेज में अलग अलग मीनिंग निकल रहे हैं. तो ये सब चीजें कि वर्ड कहां पर क्या यूज होता है, ये डिफरेंट चीज होगा. फॉर एग्जाम्पल
कोई चीजें ऐसी होती है कि जिसको अलग अलग एरिया में अलग अलग नाम से पहचानते हैं, तो वो जो भी प्रोविजन आएगा, जब भी किसी टाइप का क्वेश्चन आएगा कि यूसेज ऑफ वर्ड का, तो सेक्शन 49 में ऐसे पर्सन का ओपिनियन रिलीवेंट होगा जो उसके बारे में जानता है. इन ऑर्डर टू नो द एक्चुअल सेंस द कोर्ट में टेक द ओपिनियन ऑफ पर्सन हु हैव द स्पेशल मीन्स ऑफ नॉलेज एज टू द मीनिंग ऑफ सच वर्ड, तो उस पर्सन का रिलीवेंट हो जाएगा. तो ये था सेक्शन 48 एंड सेक्शन 49. आई होप यू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक, एंड इफ यू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक प्लीज subscribe my channel, hit the notification button and like this video and share this video with your friends. Thank you. Thank you very much.